ناظرین، میں ہوں شاہد میاں، پروگرام خوابوں سے تعبیر تک کے اس سفر میں ایشین ٹریڈ ٹی وی کے ساتھ آج ایک ایسی شخصیت میرے ساتھ موجود ہے جن کا تعارف کے لیے میرے پاس ورڈز نہیں ہیں، کیونکہ پاکستان کے ایک انڈسٹری میں ان کا ایک نمایاں مقام ہے، ٹھیک ہے، اور اپنی انڈسٹری کے لیے اور اس ملک کے لیے انہوں نے نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں اب تک. اگر پاکستان کی ہم فرنیچر انڈسٹری کی بات کریں گے تو ہمارے پاس ایک ہی نیم آتا ہے، پاکستان کے لیڈنگ فرنیچر انڈسٹری کے سی ای او اس ٹائم میرے سے موجود ہے. آئیے ہم ان کی طرف چلتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہے انٹروڈ انڈسٹری کے سی ای او مسٹر عمر فاروق صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ بس ٹھیک ٹھاک، خیریت سے ہیں؟ بہت شکر اللہ کا. عمر صاحب، میرے لیے بڑے فخر کی بات ہے آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ انٹروڈ کی جب بات ہوتی ہے نا تو مجھے وہ بہت ساری چیزوں کی خوشی ہوتی ہے آپ کے ادارے کو دیکھ کے. الحمدللہ میں جب انٹرنیشنل بھی کسی جگہ پر ٹریول بھی کرتا ہوں تو مجھے پتہ چلتا ہے کوئی پاکستان کی ایسی کمپنی ہے جو انٹرنیشنل بھی ورک کر رہی ہے. عمر صاحب، تھوڑا سا ڈیٹیل میں مجھے بتائیے گا یہ جرنی کیسے سٹارٹ ہوتی ہے؟ آپ کے فادر نے اس کو سٹارٹ کیا اور آج الحمدللہ آپ لوگ لے کے چل رہے ہیں، اور اب تک کیا کیا اس میں ہوا، تھوڑا سا ڈیٹیل میں ہمارے ناظرین سے شیئر کیجیے، لوگ جاننا چاہیں گے انٹروڈ کے بارے میں. سو انٹروڈ 1974 میں شروع ہوئی. وہ ایک کوئنسیڈنس تھا، مائی فادر اسٹارٹیڈ دا کمپنی. اس میں ہوا کیا کہ وہ کوئی کوئنسیڈنس تھا، دیر واز این انسیڈنس، تو اس سے ان کو یہ بزنس اسٹارٹ کرنا پڑا. اور آفٹر سرٹن ٹائم انہوں نے، حالانکہ ان کی کوئی ایکسپرٹیز نہیں تھی فرنیچر کے اندر، بٹ انہوں نے اس کو اسٹارٹ کیا، اور یہ گڑی شاہو سے فیکٹری شروع ہوئی. اور وہاں بیسکلی پہلے ٹی وی کیبنٹس بناتے تھے، پھر کانٹریکٹس میں آئے، تھوڑا تھوڑا سوئی گیس کا کانٹریکٹ کیا. اس وقت ایک حادثہ ہو گیا کمپنی کے ساتھ 1987 میں، جب فیکٹری جل گئی. اچھا. تو جب وہ جلی تو انشورنس نہیں تھی کمپنی کے پاس، تو فیکٹری کے ساتھ کافی مسائل آ گئے، اور پیسہ بھی نہیں تھا اس وقت، چھوٹی کمپنی تھی. تو ہوا کیا کہ سب سپلائرز آئے، تو ملک صاحب سے انہوں نے پوچھا کہ بھائی آپ، افسوس کیا انہوں نے، اور ملک صاحب نے ڈرتے ڈرتے کہا میں آپ کے پیسے تھوڑی دیر میں ادا کر دوں گا. تو انہوں نے کہا ملک صاحب آپ کو جتنا پیسہ چاہیے آپ لے، سب مٹیریل چاہیے آپ لے لیں، پیسوں کی آپ فکر نہ کریں. سو یہ اس وقت انٹروڈ کی کریڈیبلٹی تھی جس پہ سپلائرز نے ان کو سپورٹ کیا. اسی طرح بینکس نے سپورٹ کیا، اور اللہ کا شکر ہے الحمدللہ وی ور بیک آن دا فیلڈ. ایک میرے والد کی بڑی خصوصیت یہ ہے کہ وہ ہمت نہیں ہارتے، اور وہ شاید تھوڑی تھوڑی چیزیں ہم میں بھی آ گئی، اتنے لیول پہ ہم میں ہمت نہیں ہے، لیکن بٹ بہت ساری وہ چیزیں اب انسان کو، کیونکہ انسان اگر ہمت نہ ہارے تو ہر چیز اچیویبل ہے، نو ڈاؤٹ. سو یہ 1974 سے 1995 کی ان کی جرنی تھی. اس میں انہوں نے کانٹریکچوئل ورک کیا، نام بنایا کمپنی کا، بہت محنت کی، ایفرٹ کی. ہماری ون آف دا کور ویلیوز کمٹمنٹ ہے، جس کے بارے میں وہ بڑے سخت ہیں کہ کسی کی پیمنٹ، کسی کی کوئی چیز جو ہے وہ ٹائم پہ ہونی چاہیے. ہو جاتی ہے اونچ نیچ، ادارہ جب بڑھ جاتا ہے تو اس میں کچھ ایشوز آ جاتے ہیں، لیکن اس پہ ہماری بہت زیادہ کمٹمنٹ ہے، اور ہم اس کو بہت زیادہ پرسنلی بھی لیتے ہیں، کیونکہ یہ انہوں نے ہمارے اندر انکلکیٹ کی ہوئی ہے چیز. سو 1995 تک ایک چھوٹا سا ادارہ تھا، نام اچھا تھا، کانٹریکچوئل کام کر رہے تھے. کانٹریکٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک 3 مہینے کے لیے بہت زیادہ کام ہوتا ہے، پھر 3 مہینے آپ فارغ بیٹھ جاتے ہیں. تو ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ 2002 میں، 1995 میں میں نے جوائن کیا، اس میں جب میں نے جوائن کیا تو مجھے ایک مینیجر کو رپورٹ کرنے کو کہا گیا، جس پہ میں نے کیا. اور پھر 1997 میں میرے بھائی نے جوائن کیا، وہ مکینیکل انجینئر تھا. 2000 میں شاید میری بہن نے جوائن کیا، وہ ڈائریکٹر ڈیزائن تھی. بٹ اس میں بہت ساری چیزیں تھیں، وہ اسٹیگنسی تھی، کانٹریکچوئل کام تھا، آتا تھا چلا جاتا تھا، اور وہ 2002 تک ایسے ہی چلتا رہا. سو وہ جو مینیجر صاحب تھے وہ چلے گئے،
उसके बाद हमने रिटेल को बिल्डअप करना शुरू किया। तो जब रिटेल बिल्डअप की तो उसमें, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट्स में आपको बहुत सारी डिक्टेशन आती है कि यार आप इस तरह करें, फिर आपके बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, ब्रांड एस्टैब्लिश नहीं होता। हाँ, सबसे बड़ी बात ये, ब्रांड तो खैर उस वक्त एस्टैब्लिश हो गया था, लेकिन जो रियल टर्म में आपको वैल्यू कस्टमर आती है वो नहीं आती। हाँ, सो फिर हमने ये डिसाइड किया कि हम अपने किचन डोर वार्डरोब पे फोकस करेंगे, और हमने एकेशिया की लकड़ी कीकर की, जिसको कहते हैं, इंट्रोड्यूस की मार्केट में, जिसमें हम बड़े कॉस्ट इफेक्टिव और बड़े सक्सेसफुल रहे। और अनफॉर्चुनेटली क्योंकि वो हमारे मुल्क में कोई चीज़ सस्टेनेबल है नहीं, वो फर्नीचर मेकिंग के लिए वो लकड़ी ख़त्म हो गई आफ्टर 4-5 ईयर्स। अब भी है ज़्यादा फायरवुड के लिए, हमने कोई फॉरेस्ट्री पे गौर नहीं किया एज तो उस पर। हाँ, तो क्योंकि अगर आप एक दरख्त काटते हैं ना तो आपको 10 दरख्त लगाने चाहिए, तो ये एक जनरल रूल है, ताकि आपकी डिफॉरेस्टेशन ना हो, एटलीस्ट यू रिमेन एट दैट लेवल ऑफ फॉरेस्ट्री। तो हम डिफॉरेस्टेशन होती गई, वहाँ हमारी शीशम को भी घुन लग गया, उस पर हमने देखा ही कुछ नहीं, गौर ही नहीं किया, और लोकल टिम्बर आपकी डिसअपेयर होगी। सो वी फोकस्ड ऑन अकेशिया, वी बिल्ट अप आवर डोर किचन वार्डरोब रेंज ऑन अकेशिया और बहुत सारे अदर मटेरियल्स पे। सो 2002 से 2004 तक हम स्ट्रगल करते रहे इन कामों में, 5 के बाद हमने इसको अपनी रिटेल आउटलेट्स को बिल्डअप कर दिया। अली चला गया कराची, वहाँ हमने छोटा सा शोरूम किया, वहाँ से हमने उस जर्नी को बिल्डअप किया। और फिर बहुत सारी चीज़ें थी जो हमने उसमें इम्प्रूवमेंट लाए। मैं प्रोडक्शन को उस वक्त देखता था, आई वॉज वर्किंग एज अ प्रोडक्शन डायरेक्टर, मलिक साहब रिटायर हो गए गवर्नमेंट, सो वो उसके बाद वो वी रियली पुश्ड के टेक्नोलॉजी पे इन्वेस्टमेंट करनी है, बिकॉज टेक्नोलॉजी के बगैर जो है कोई चारा नहीं है, जिद्दत भी नहीं है। हाँ, सो वो टेक्नोलॉजी में बहुत सारी जिद्दत की 2002 में हमने टेक्नोलॉजी में बहुत, बैक एंड को पहले हम बेसिकली हमारा कॉन्सेप्ट ही यही है कि हम बैक एंड को पहले स्ट्रेंथन करते हैं, विच इज़ आर मैन्युफैक्चरिंग एंड देन द फ्रंट एंड। ओके, सो वो फिर हम उसको बैलेंस करने की कोशिश करते हैं, कभी डिमांड ज़्यादा हो जाती है, कभी प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाती है। तो इसमें अभी तक अल्लाह का शुक्र है वैसे सेल में तो कभी इशू नहीं आया, तो देयर इज़ अ ह्यूज अपॉर्चुनिटी इन द मार्केट जो अभी तक चल रहा है, विच इज़ गिविंग अस दिस कॉन्फिडेंस टू इन्वेस्ट मोर इन मैन्युफैक्चरिंग एंड आर रिटेल आउटलेट्स। सो वो अब सिनेरियो ये कि फिर हमने छोटा छोटा करके उसको, यहाँ हमने अबाउट 54 प्रॉपर्टीज ली, 50-60 किनाल है हमारे पास टोटल, और कवर्ड एरिया हमारा तकरीबन 6-6.5 लाख स्क्वेयर फुट है, विच इज़ अ रीजनेबल साइज एरिया। उसमें हमने इसको स्लोली बिल्ट अप किया, पहले हमने और बहुत दफ़ा हमने मूवमेंट की इधर उधर, कभी मशीन इधर लेके जाएं, क्योंकि वो ऑर्गेनिक ग्रोथ थी, तो स्लोली स्लोली हमने उसको बिल्ट अप किया और बहुत सारी हमने उसमें इम्प्रूवमेंट लाए। अब आप मिसाल मैं देता हूँ कि हमारा जो 20,000 स्क्वायर फुट जहाँ से मैंने स्टार्ट की थी जर्नी, तीन लोग एक ऑफिस शेयर करते थे, आज वहाँ सिर्फ मेटल शॉप है, वो हमारी मेन फर्नीचर वहीं सारा कुछ होता था। तो अब हमारे पास वो एक सिर्फ मेटल का पार्ट है जो पूरी, क्योंकि न्यू मॉडर्न फर्नीचर में सब मेटल है, वेरी वेरी क्रिटिकल के जो अब मॉडर्न मटेरियल्स को कॉस्ट इफेक्टिव बनाने के लिए आपको मेटल, प्लास्टिक्स, पोस्ट्री में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की जरूरत अब मुझे नज़र आती है। और दिस इज़ द फ्यूचर, वुड और विनेयर्स की जो रेंज है ना वो एक सर्टन क्लास अफोर्ड कर पाएगी, क्योंकि एक्सपेंसिव होते जा रहे हैं, और जो प्लास्टिक, पीवीसी, लैमिनेट्स और ये जो आर्टिफिशियल मटेरियल हैं वो आगे निकल रहे हैं, और क्योंकि वो कॉस्ट इफेक्टिव हो रहे हैं। जी बिल्कुल। सो हमने ये बिल्डअप करते गए, फिर हमारा कॉन्ट्रैक्ट्स भी चलता रहा साथ 2002 में, एंड देन वी स्टार्टेड 2010 तक हमारी आई थिंक वी ग्रू 20-25% एवरेज। सो उसमें फिर 2010-12 में जाके हमको थोड़ा स्ट्रगल हुआ एचआर का, एचआर के चैलेंजेस बहुत थे। जब मैं फ्लोर पे काम करता था मैं नीचे से बंदे खुद ही ट्रेन करता था, जब मैं फ्लोर से ज़रा ऊपर आया और फिर मैंने डेलीगेट की प्रोडक्शन, तो उसमें वो चैलेंज आ गया कि बंदे नहीं डेवलप हो रहे थे, क्योंकि एचआर हमारा स्ट्रक्चर थोड़ा वीक था।
सो फिर 2012 में हमने लाइफवेयर्स का ब्रांड बनाया जो कि हमारा होम फर्नीचर का ब्रांड है. इसका मकसद ही मीडियम क्लास को केटर करना है टू गिव वैल्यू मिडोकर और मीडियम जी मीडियम मीडियम अपर क्लास एंड इवन अपर क्लास कैन बाय इट सो गुड के आप उसको आएँ आप सामान ले लें उसी वक्त अवेलेबिलिटी है. कोशिश करते हैं कि 85% अवेलेबिलिटी हो SKUs की बट समटाइम्स कभी सर जाती है सेल में तो वो कम भी हो जाती है 60-70 पे भी आ जाती है फिर वो काफ़ी चैलेंज हो जाता है. सो ये सारी चीज़ें करते रहे और फिर लाइब्रेड ब्रांड जो हमने होम फर्नीचर और उसमें एक कम्प्लीट एक्सेसरीज का एक ब्रांड 2012 में बनाया ताकि हमारी रिटेल और स्ट्रॉन्गर हो जाए. सो 2012 तक हम किचन डोर वार्डरोब ऑफिस करते थे उसके बाद हमने लाइटवेयर ऐड किया फ्लोरिंग भी हम करते हैं लैमिनेट फ्लोरिंग. सो ये सारी चीज़ें हमने ऐड की और 2012 से लेके 19 तक अब हमने इसको बिल्ड अप कर लिया और अब हमारे पास माशाल्लाह 11 रिटेल आउटलेट्स हैं. एक शायद पिशावर में अब खुली है तो 12 हो गई हैं. अब इस साल हमारा रिटेल स्पेस डबल हो जाएगा क्योंकि हमने जो दो नए शोरूम्स आ रहे हैं हमारे पिंडी में आ रहा है और एक कराची में आ रहा है वो 50,000 स्क्वायर फुट है तो 1,00,000 स्क्वायर फुट हमारा एड ऑन हो जाएगा. पहले हम मिनी स्टोर ले रहे थे उसमें हमारी ना रेंज पूरी आ रही थी अब हमने डिसाइड किया कि हम जो भी बनाएंगे शोरूम बड़ा बनाएंगे क्योंकि हमारी रेंज पूरी आए ठीक तो सब कुछ तो डीलर भी हमने डेवलप किए साथ उनमें कुछ सक्सेस हुई कुछ फेलियर्स हुए बट कुछ सक्सेसेस अच्छी भी हुई. मुल्तान के डीलर अच्छा काम कर रहा है हैदराबाद के अच्छे कर रहे हैं. पिशावर में थोड़ा फेलियर हुआ बट वहाँ फिर हमने बाय बैक कर लिया उसको अब हम ऑपरेशंस को चला रहे हैं उधर. सो ये सारी चीज़ें हैं जो हमने अपनी गलतियों से भी सीखी और लर्निंग्स की बट इट हैज़ बीन अ वेरी इट बीन अ ह्यूज स्ट्रगल क्योंकि उसमें HR इस मुल्क में अवेलेबल नहीं है. जो है वो इतनी अनस्किल्ड है कि वो उसको आपको हर चीज़ खुद सिखानी पड़ती और उसका इतना पेनफुल टाइम है कि वो पेनफुल प्रोसेस है कि वो तकलीफ दे है. 2019 में अब हम जो हमारी इस वक्त पोजीशनिंग है मार्केट में माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वी आर द लीडर्स. सो अब हुआ ये कि जैसे डॉलर महंगा हुआ है और हमको थोड़ा सा फेयर कंपटीशन मिला है क्योंकि अंडर इनवॉइसिंग आई थिंक रुक जाएगी. अगर वो रुक गई तो हम बहुत ज़्यादा कंपेटिटिव हो जाएंगे क्योंकि इम्पोर्ट जो है 80-90% हायर हो जाएगी. जिस दिन ये सिस्टम फेयर हो गया एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन हो गया तो हमारी तो अनलिमिटेड ग्रोथ नज़र आ रही है ठीक है. सो इसमें चैलेंज ये है कि जिस दिन गवर्नमेंट टैक्स की कलेक्शन का सिस्टम और यू नो बाकी सारी ये रॉ मटेरियल्स की ड्यूटीज और इसका स्ट्रक्चर स्ट्रीमलाइन करने में कामयाब हो जाती है स्पेसिफिक एक इंडस्ट्री को दे दिया इंसेंटिव टेक्सटाइल को तो उससे तो मेरा नहीं ख्याल इकोनॉमी ग्रो करेगी. सबको सोचना पड़ेगा टोटल. और अगर आपको मैं बताऊं कि इस $420 बिलियन की मार्केट है फर्नीचर वर्ल्ड वाइड $420 बिलियन वर्ल्ड वाइड जी. वियतनाम अब चाइना के बाद सेकेंड नंबर प्रोड्यूसर हो जाएगा 8 साल में. ओके क्यों हो जाएगा क्योंकि वही चाइनीज कंपनी उधर जा रही है उनके पास लेबर सस्ती है और वो उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और उसको वहाँ रॉ मटेरियल भी अवेलेबल है और वहाँ सारी बिग मल्टीनेशनल भी जा रही हैं. सो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस आसान है उधर. हमारे मुल्क में हर चीज़ मुश्किल है. इवन बैंक अकाउंट खोलना तो एक मुसीबत है NTN लेना तो एक और नई मुसीबत है. सो ये सारी चीज़ें जब तक आसान नहीं होंगी ये छोटे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है इस मुल्क के अंदर बिजनेस करना. सो आई थिंक कि उसमें हमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें स्टेक होल्डर्स के साथ इंडस्ट्री के साथ मिलके और जो लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनके साथ मिलके इन चीज़ों को ठीक करना है. एक्सटर्नल फैक्टर्स ऑफ द गवर्नमेंट अगर वो ऐसी इन्वायरमेंट क्रिएट करने में कामयाब होते हैं जो इंडस्ट्री को सपोर्ट करती है तो वो बहुत ज़्यादा बूस्ट देगी इकॉनमी को. और क्योंकि फर्नीचर में है ही सारा वो ह्यूमन रिसोर्स बेस्ड तो इस पे अगर स्किल डेवलपमेंट में काम किया जाए तो बहुत सारा. हमने तो ये किया कि अब टेक्नोलॉजी बहुत सारी लगा दी है इनोवेट कर दिया है और सारी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है
इस फ्रस्ट्रेशन में कि यार ह्यूमन रिसोर्स काम ही नहीं करती, 20% एफिशिएंसी पर काम होता है, सो हमारी जो सारी आउटपुट है वो गिर जाती है। फिर आप कहते हैं कि हमें इंटरनेशनल में कम्पीट करना, तो वो आपके पास चीज़ ही अवेलेबल नहीं होती। सो आप उसको, अब ये जो प्लांट है फ्लेक्सिबल है, कैन प्रोड्यूस किचन डोर, वार्डरोब, ऑफिस, होम फर्नीचर, सो नो प्लांट इन द वर्ल्ड कैन प्रोड्यूस दिस काइंड ऑफ वैरायटी, वेरी फ्यू मे बी। सो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है जो हमारे पास है, टेक्नोलॉजी के लिहाज से भी, नॉलेज के लिहाज से भी। इतने प्रोडक्ट एक अंडर वन रूफ दुनिया में नहीं प्रोड्यूस होते थे, सो दैट इज व्हाट हमारी बहुत सारी प्राउडली बल्कि हमें फील करना चाहिए। एक चीज और उमर साहब, मैं आपकी बात को बढ़ाते हुए, इंटरवुड का जब भी नेम आता है ना, मुझे याद पड़ता है या मेरे नॉलेज में है कि इससे पहले फर्नीचर में पाकिस्तान की इंडस्ट्री में इतनी जिद्दत नहीं थी, लोगों को डिफरेंट डिजाइनिंग नहीं मिलती थी फर्नीचर के, वो रिवायती ट्रेडिशनल फर्नीचर था हमारे यहाँ जो एक 2000 ब्रांड थे। आप लोगों के आने के बाद इस पर बहुत सारी जिद्दत आई, जैसे नो डाउट आपने टेक्नोलॉजी के पर ज़्यादा इनसार किया, ठीक है, और अपनी मार्केटिंग स्ट्रॉन्ग की, प्रेजेंटेशन स्ट्रॉन्ग की, और जिस तरह से अभी आपके स्टोर्स और ओपन हो रहे हैं पाकिस्तान में, अभी इंटरनेशनली भी कुछ बात हो रही थी आप बता रहे थे, वो थोड़े से हमारे व्यूअर्स को बताइएगा इंटरवुड ने इंटरनेशनली क्या क्या किया अब तक, अपने कौन से क्लाइंट्स हैं उसके, प्लीज़। मैं थोड़ा सा इस बात को पीछे लेके जाऊँगा कि टेक्नोलॉजी के साथ हमने R&D पे बहुत इन्वेस्टमेंट की, ठीक है, सो हमने अपनी प्रोडक्ट डेवलपमेंट के अंदर बहुत काम किया, जिसकी वजह से आज हम बहुत कंपेटिटिव हो गए इंटरनेशनल मार्केट में। हाँ, हम वॉल्यूम नहीं बना पा रहे क्योंकि हमारी बहुत सारे कंस्ट्रेंट है, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट भी है, हाँ, क्योंकि अगर आप चाइना में भी जाएं तो उनके पास गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करती है इन लैंड। अब हम अभी हमने 25 एकड़ दिया रचना में, 30 crore ऑफ वर्थ ऑफ लैंड एंड ऑल मनी फिनिश्ड, बिल्डिंग और प्लांट तो बात की बात है, बाकी आपको वर्किंग कैपिटल भी चाहिए, बहुत सारे इश्यूज और आ जाते हैं, परमिशंस वो जो इंडस्ट्रियल लैंड है वो भी अभी हमें मिला नहीं है, हमने पैसे 40-50% दे दिए हमें उसके, और वो पता नहीं किधर फंसा हुआ है, वो पता नहीं कब उसको शुरू करेंगे, क्या होना है, प्लानिंग वो कब हमें हैंड ओवर होगा, और वो मिलना भी हमको आसान एक साथ में। अगर आपने इंडस्ट्री को रिवाइव करना है तो आपको उसको कुछ लीज में फैसिलिटीज देनी पड़े ताकि वो बिल्डिंग और मशीनरी में पैसा लगाए, रादर देन आप लैंड दे दें। अच्छा, अब नाउ आंसरिंग योर क्वेश्चन, उसमें ये है कि अगर आज ये हमें हो जाए तो हम ये एक्सपोर्ट में बड़ी आसानी से जा सकते हैं, क्योंकि हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे उस इन्वेस्टमेंट को और जल्दी से ग्रो करेंगे। सो हमने छोटे छोटे प्रोजेक्ट बहुत सारे किए हैं इंटरनेशनली, हमने मालदीव बिल्डिंग पार्लियामेंट की जो पाकिस्तान ने गिफ्ट किया था, स्टार्टेड फ्रॉम दैट वे बैक आई थिंक इन 2000 में समथिंग लाइक दिस, और फिर हमने उसके बाद एक होटल किया लंदन में जिसमें फायर रेटेड डोर्स थे, सारी हमारी सर्टिफिकेशन है उसके अंदर, वो वी डिड दैट इन 2004। फिर हमने कोंगो का जमात खाना किया खान के लिए, फिर हमने अफगानिस्तान का जमात खाना किया, अभी हमने एक घर किए अमेरिका में जो बॉस्टी जनरल में भी आए हैं, सो दे वर स्पेसिफिकली डिजाइन टू देयर रिक्वायरमेंट, 20 फीट हाई डोज, स्टेट ऑफ द आर्ट, सो यू बी प्राउड टू नो कि यार एक पाकिस्तानी कंपनी है। लेकिन क्यों प्रॉब्लम क्यों है, चैलेंज क्यों है, क्योंकि स्केल अप हम नहीं कर पा रहे, इस वजह से क्योंकि हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स का फुकदान है, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स आ जाते हैं बहुत सारे, एकदम इन्वेस्टमेंट्स आप नहीं कर पाते, सो ये सारी चीज़ें हैं जो हमें पीछे खींचती हैं। बट द पॉजिटिव थिंग इज़ कि हमारे पास नॉलेज है, प्रोडक्ट R&D है, और अगर हम इन चैलेंजेस को कवर कर लें और थोड़ा हम नहीं एक्सपेक्ट करते कि गवर्नमेंट हमें कोई हेल्प करेगी, लेकिन थोड़ा सा अगर कोई ऐसी इन्वायरमेंट ही क्रिएट हो जाए जिसमें स्किल थोड़ा सा लेवल इम्प्रूव हो जाए और एक अंडर वन अम्ब्रेला आ जाए, तो वी कैन गो मल्टीनेशनल। और अगर आप बाहर जाते हैं तो आपको पूरे तैयारी के साथ जाना होता है, हमने गए इंडिया भी गए हैं और कतर भी गए हैं, बट वहाँ हमारा फेलियर इसलिए हो गया क्योंकि हमने उसको पूरा बिजनेस को पैसा ही नहीं दिया, पैसे नहीं दिए, तो हमने उसको हाफ हार्टेड किया, तो आपको हाफ हार्टेड नहीं कुछ कर सकते। सन पाकिस्तान के अंदर भी बहुत अपॉर्चुनिटी अभी तो, क्योंकि इतना गैप आ गया है, और मेरे ख्याल में तो कारपेंटर आप अगर कुछ आज नहीं इसका करेक्टिव मेजर लेते तो कारपेंटर भी खत्म हो जाएगा, जो सारी मार्केट को ड्राइव करता है। कारपेंटर इज वन
ट्रेड इन फर्नीचर मेकिंग, अपहोस्टर, अपहोस्टर यू नीड अपहोस्टर, सीटिंग दुनिया में सबसे बड़ी मार्केट है, सीटिंग में बहुत अपॉर्चुनिटी मुझको नजर आती है. किचन डोर वार्डरोब इटसेल्फ आर ह्यूज मार्केट्स. जो लो हाउसिंग स्कीम्स आ रही है, कैसे बनाएंगे मुझे नहीं पता, दरवाजे कहाँ से लाएंगे, क्या आएंगे, इम्पोर्ट करेंगे, क्या करेंगे. हाँ, सो ये सारी बातें हैं जो सोचने की जरूरत है गवर्नमेंट को. हाउसिंग करें, पीछे इंफ्रास्ट्रक्चर ही कोई है, वो घटिया से दरवाजे लगाएंगे, दो दिन में टूटे पड़े होंगे जो सारे होते हैं. ये बिल्कुल ऐसी कोई स्टैंडर्ड पे काम नहीं होगा, ऐसी जंदा मंदा हो जाएगा. हाँ जी, 500,000, 10,000, 20,000, 1,00,000 घर बन गया जी, ऐसे ही. तो उमर साहब, ये चूंकि नया पाकिस्तान है अब, ठीक है, और इसमें नई पॉलिसीज है गवर्नमेंट की, तो आपकी एज ए इंडस्ट्री, ये जो फर्नीचर इंडस्ट्री है, इसको जो प्रॉब्लम्स है जो आप बता भी चुके हैं, तो आपके किसी गवर्नमेंट के, जैसे हमारे सेक्रेटरी ट्रेड या डिफरेंट जो डिपार्टमेंट्स हैं, उनके साथ इसके ऊपर कोई अंडरस्टैंडिंग डेवलप है, कुछ बेहतरी के लिए आप देखते हैं कि, क्योंकि ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है और जितना आप इसमें काम करें इंटरव्यूट, जिस तरह आपने इंटरनेशनली बताया है माशाल्लाह, इतने अच्छे क्लाइंट्स हैं आपके, और अच्छा हो सकता है. और अभी पाकिस्तान में सी पैक भी स्टार्ट हो रहा है, तो आप क्या समझते हैं सी पैक के आने से और इन तमाम जो प्रॉब्लम्स के बावजूद, कि लोकल जो आप लोग इंडस्ट्री जिनकी है, इनको बूस्ट मिलेगा कि नहीं सी पैक से? तो जी है, मेरा नहीं ख्याल अभी कोई हमें इंसेंटिव नज़र आ रहा है. जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आई थिंक गवर्नमेंट को करनी चाहिए, जो मैंने पहले भी बात की थी, कि उसको लैंड सॉफ्ट लीज पे डेवलप करके लोगों को देना, इंडस्ट्रियलिस्ट को देना चाहिए, और या स्मॉल मीडियम को, ताकि वो उसके पास उसको, दिस इज द बेस्ट हेल्प इट कैन डू. अब आप चाइना में जाए ना, तो आपके पास वो पूरी ऑफिस तैयार करके दे आर रेडी टू शिफ्ट इन, सो आपका वो पैसा तो लगा ही नहीं ना, सरकारी लोग बैठे हैं, उनको पता ही नहीं है कि इंडस्ट्री चलती क्या है, वो अपने दफ्तरों में बैठे हैं और वो अलहदा ही थी, कोई वो एलियन वर्ल्ड है मुझे लगता है, वो अलहदा काम कर रहे हैं, हम अलहदा जिद्दोजहद कर रहे हैं, और वो जिद्दोजहद 4 गुना 5 गुना एफर्ट के साथ आती है. सो मैंने ट्राई किए बात करने की मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अभी कोई कोई डायरेक्शन उनका कोई मूड अच्छा हो इस बार, पता नहीं यार, आई रियली डोंट नो, आई कांट कमेंट ऑन इट, बट अभी मुझको ऐसे कोई होप तो नजर नहीं आ रहा कि यार ये किसी डायरेक्शन में चले जाए. सो उनको मैंने कॉल भी किया था, तो उन्होंने मेरा फोन ही नहीं अटेंड किया, क्या मैं कह सकता हूँ. अच्छा उमर साहब, इंटरवुड की अगर बात करते हैं, नो डाउट इसमें एक नया जिद्दत लेकर आप, और ये आपका फैमिली बिजनेस है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह. फ्यूचर में आप क्या देखते हैं इस इंडस्ट्री के हवाले से, कुछ और मजीद इसमें कैपेसिटी है पाकिस्तान में, इसका पोटेंशियल मजीद काम बढ़ेगा इसमें? और ये तो लोगों को पता है कि अपॉर्चुनिटी तो बहुत ज़्यादा है. अब कितना स्किल है लोगों के पास, लकड़ी ख़त्म होगी, रॉ मटेरियल आपको बाहर से लाना पड़ेगा, सो वो सारी प्लानिंग करनी पड़ेगी ना. अगर रॉ मटेरियल ही नहीं है तो आप इंडस्ट्री लगा के क्या करेंगे? फादर टू सन स्किल डिसअपेयर हो रहा है, तो वो आपने कोई एफर्ट ही नहीं किया कि उस पर क्या प्लान किया फ्यूचर. हाँ, हमारे तो सारे मटेरियल ही चेंज हो गए ना, हमने तो मॉडर्न कर दिए सारे मटेरियल जो हमें इम्पोर्ट करने पड़ते हैं अनफॉर्चुनेटली, बट हमने तो उसको स्ट्रैटेजी प्लान 10 साल पहले ही कर दिया था और हम उसको शिफ्ट करते जा रहे हैं. सो वो जब आप इस लेवल पे सोचते ही नहीं है, फिर आप प्रॉब्लम में फंस डीपर यू गो इनटू, कल कर लेंगे जो हमारी सोच होती है. अच्छा जी, आज का मसला ना अंडर द कारपेट किया, अच्छा यार 10 दिन बात करेंगे. भाई आज मसला है ना, उसको आज ही खत्म करें, वरना वो तो कैंसर बन जाएगा. कैंसर बन जाएगा. सो यही हमारी इंडस्ट्री के साथ भी अनफॉर्चुनेटली, आई थिंक देर आर वेरी लिटिल प्रोड्यूसर्स जिनको पता भी है कि कैसे प्रोड्यूस करना, मेरा ख्याल है ही नहीं पाकिस्तान में कोई, और जो बना रहे हैं वो छोटा मोटा काम कर रहे हैं, और कर रहे भी हैं तो उनको टेक्नोलॉजी की भी समझ भी नहीं है. एक दो लोग प्लेयर हैं, मतलब अगर ऑफिस में जाएं तो एक आधा प्लेयर होगा छोटे लेवल पे, लेकिन वो अगेन देन दे आर नॉट मैनेज्ड, वो उनको हाइपर ग्रोथ आएगी एंड सडनली दे विल देर हैव अ प्रॉब्लम कि यार इसको आगे कैसे लेके जाना है, क्योंकि एचआर के चैलेंजेस उनको आ जाएंगे, बहुत सारे मसाइल और जनरेट हो जाएंगे. तो सर आपके कोई टारगेट्स में आपने रखा है कोई नियर टू फ्यूचर, आप एक्सपोर्ट की तरफ कोई ऐसी प्रोडक्ट्स लेकर आए कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट में भी उसका इजाफा हो, कोई स्मॉल यानी कि जब तक हम देखें लोकल मार्केट को पूरा नहीं यूटिलाइज करेंगे. यस, हम कॉन्ट्रैक्ट में अब बिडिंग करनी शुरू कर दी है एक्सपोर्ट में, सो वी टारगेटिंग कतर, हम चाह रहे हैं कि वहाँ प्रोजेक्ट्स लेके जाएं, और देन वी आर आल्सो फोकसिंग ऑन अफगानिस्तान मे बी इन द लॉन्गर रन.
بیکاز پھر اس پارٹ آف دا چائنا اگر یہ سی پیک کھلتا ہے جو روٹ, تو آئی تھنک دیٹ کوڈ بی اے لاٹ آف اپرچونیٹی بھی ہو سکتی ہے اس سائڈ آف, بیکاز یہ یورپ سے بھی کنیکٹ کرے گا روڈ کو. سو یہ ہے اپرچونیٹی بہت زیادہ ہے, ہم ویری کمپیٹیٹیو بھی بہت زیادہ ہیں کیونکہ ہم ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں. چائنا میں اتنی ٹیکنالوجی نہیں ہے, کچھ دو چار کمپنی ہیں جو اس ٹیکنالوجی جس لیول پہ ہم پروڈیوس کر رہے ہیں اس لیول پہ ہیں, اور اونلی ایشو از کہ ہم اپنی لیبر کو کتنا ایفیشینٹلی ان مشینوں پہ لگا کے وہ اور وہ ایفیشینٹ کرتے ہیں, اور وہ ہم ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اپنے کورسز ڈیولپ کر رہے ہیں, ان ہاؤس ٹریننگس کرتے ہیں, کیونکہ انفارچونیٹلی کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ ہی نہیں ہے. پہلے ہوتے تھے وہ گورنمنٹ کے, اب فرنیچر بنا رہے ہیں, جو ادارے سکھانے کے تھے وہ فرنیچر بنا رہے ہیں گورنمنٹ کے لیے, اور اسپیسیفائڈ ہیں کہ گورنمنٹ سے اگر ان سے ہی لینا ہے. سو یہ آئے نہیں ہے, پتا نہیں کیا دیتے ہیں, کیا کچرا دیتے ہیں, ایک سال بعد ٹوٹ جاتا ہے, پھر گورنمنٹ نئے پیسے لگاتی ہے اور اس پہ یہ ہے. سو کرنٹلی آئی تھنک از اے ہیوج ہوپ, اور یہ چھ کیٹیگری ہیں, چھ فیکٹریاں لگ سکتی ہیں اس پہ, اور ان کے اندر کیٹیگریز ہیں لائک سیٹنگ کے اندر سوفا ہے, چیئرز ہے, سو مینی ادر کیٹیگریز دیٹ یو بلڈ اپ, اینڈ دیز آر ہیوج مارکیٹس ورلڈ وائڈ. پولینڈ کی آئی تھنک 130 بلین پولش ہے جو سیٹنگ کی, 1,20,000 بندہ انہوں نے امپلائی کیا صرف سیٹنگ کے اندر, اور پوری دنیا کو وہ دیتے ہیں. سو یہ ایک اپرچونیٹی ہے سب کے لیے. سر واقعی یہ سوری یہ سینٹرل ایشیا جو ہماری ریاستیں ہیں اس میں بھی, ابھی بھی میں ایک جگہ پر تھا آذربائیجان میں, اور پھر اس میں میں نے دیکھا ٹرکش فرنیچر جو ہے, ٹرکش بہت زیادہ وہاں کی مارکیٹ ہے بہت زیادہ. تو میرا خیال انٹرفوڈ کی میں نے پروڈکٹ دیکھی ہے, نو ڈاؤٹ آپ بیٹ کر سکتے ہیں انٹرنیشنلی, وہی بات آ جاتی ہے اگر آپ لوگوں کو زیادہ فیسلیٹ کیا جائے اور زیادہ اپرچونیٹی دی جائے. میں تو آپ کو یہ بتانا سیلس کبھی انٹرفوڈ کے لیے ایشو ہی نہیں ہے, پروڈکشن دیٹ واز دی باٹل نیک. تو ہم اس کو جتنا انویسٹمنٹ کرتے ہیں اتنی ہماری بک جاتی ہے, بک جاتی ہے اور لوکلی بک رہی ہے, پھر ہم ایک آدھا پروجیکٹ جہاں آتی ہے اپرچونیٹی ہم باہر کا بھی کر لیتے ہیں. بالکل. سو اور جب تک دنیا میں جتنی بھی کمپنیاں ترقی کی ہیں, ایون آئی ٹی اگر آپ دیکھیں تو وہ اپنی ہوم مارکیٹ سے کمی ہے, تو جب تک آپ کی ہوم مارکیٹ نہیں سیچوریٹ ہوتی آپ باہر, اٹس ناٹ پروڈنٹ کہ آپ باہر جائیں. سو اور اس کے بہت سارے چیلنجز ہیں باہر جانے کے, دین اس کے سسٹم آپ کے ہر چیز پرفیکٹ چل رہی ہو, جب تک آپ کی رپورٹنگ ایچ آر ڈیولپڈ ہو اور ایچ آر کے سسٹم سارے ڈیولپڈ ہوں. سو یہ ساری چیزیں جو ہم کرنے جا رہے ہیں, ایسے بھی ہم نے لگایا ہے اور اس سے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس ٹوٹل کنٹرول آف دی آرگن, اس کے بھی اپنے بہت سارے چیلنجز آ رہے ہیں کیونکہ امپلیمنٹیشن فیز میں بہت سارے چیزیں جو ہم کو ابھی پتہ ہی نہیں ہے, ایسے بھی میں انالیٹکس ہمارے ویک ہیں, وہ بھی ہم بہت ایفرٹ کر رہے ہیں کہ ان کو سیکھیں کیونکہ یہ نئی چیز ہے. تو وہ ہر چیز جو ٹیکنالوجی لائے اس کے ساتھ چیلنج بھی آتا ہے, اس کو چلانے کا چیلنج آتا ہے, بٹ اللہ کا شکر الحمدللہ جب بھی ہم لائیں چیزیں ہم نے کر ہی لی ہیں ایونچولی, بٹ اس کی کاسٹ ہے ایکسٹ. اگر وہ ڈے ون سے ہمیں پتا ہو تو ہم تو اسٹریٹ ان ٹو بزنس ہوتا ہے, دو ایک ڈیڑھ مہینہ ہم کو سمجھنے میں ہی چیزیں لگ جاتی ہیں, ایسے بھی تو خیر بہت ٹائم لگ گیا, ایک دو سال لگ گئے ہم کو اس کو, ابھی بھی ہم مطمئن نہیں, بٹ ان شاء اللہ ہوپ فل ہے بڑا. اگر گورنمنٹ تھوڑا سا اسٹریٹجیز اور اپنی را مٹیریل اور یہ سب تھوڑے ایز آف ڈوئنگ بزنس ڈی ٹی آر ایز اور اس طرح کے سسٹم کو اسٹریم لائن کرے, انڈسٹری لیڈرس کے ساتھ بات چیت کرے, تو ایوری تھنگ از پاسبل. اور چاہیے گورنمنٹ کو آ کے انڈسٹری کے اندر آئے, رادر دین اپنے دفتروں کے اندر بیٹھے, آ کے دیکھے کیا ایشوز ہیں اور پھر ان کے ساتھ مل کے کام کرے, آئی تھنک دین اٹ ول بیکم اے ویری سکسیسفل ماڈل. ایون دے کین گو ابراڈ اینڈ لرن, اسٹارٹ لرننگ کہ یہ انڈسٹری کیسے چلتی ہے, اور انڈسٹری اسپیشلائز بندے بیٹھے ہونے چاہیے گورنمنٹ کے اندر, ٹھیک ہے. اگر جب وہ بیٹھے ہوں گے تو وہ سب کچھ اسکل ڈیولپمنٹ ان کا پورا پورٹ فولیو ہوگا کہ اسکل ڈیولپمنٹ تم نے ڈیولپ کرنی, اچھا یہ یہ چیزیں تم نے کرنی, سو وہ پھر آپ بہت زیادہ اس کو جلدی اسٹریم لائن کر پائیں گے. ابھی تو ایک ہی بندہ ٹریڈ کا وہ ساری انڈسٹری کو دیکھ رہا ہے, ابھی پتا نہیں اس کو کس کو فوکس کرنا ہے, جو جہاں سے زیادہ پریشر آیا ادھر را مٹیریل کی ڈیوٹی کم کر دی, جو مجھے سمجھ لگ رہی ہے. عمر صاحب ایسا نہیں بہتر کہ پرائیویٹ سیکٹر کو اس میں تھوڑا سا آگے آنا, انیشیٹو لینا چاہیے اسکلس کو ڈیولپ کرنے کے لیے. اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر کو اگر میٹنگ ہی ہونی ہے اور اس کا ریزلٹ کچھ نہیں آنا, تو پرائیویٹ سیکٹر کا ٹائم ضائع ہوگا, ٹھیک ہے. اگر وہ میٹنگ افیکٹو ہوں گی, ایجنڈا بیسڈ ہوں گی اور اس کے امپلیمنٹیشن پلانز بنے ہوں گے کہ یہ یہ ہونا ہے, تو وہ ہو جائے گا, تو ہر چیز پاسبل ہے. بالکل. انٹرویو بھی ایسی بنی ہے, لگ لگ کے اسٹرگل,
सो वो आज जहाँ है वो स्ट्रगल है फर्स्ट और सेकंड जनरेशन की, तो वो जहाँ भी है नथिंग इज ईजियर. अगर आप चाइना की बात करते हो, उन्होंने कितनी स्ट्रगल की होगी, उन्होंने पहले स्किल डेवलपमेंट पे ही काम किया और सारी चीज़ें उनकी इंडस्ट्री बेस्ड की, उन्होंने सारे वर्क इंगेज कर दिया अपनी पॉपुलेशन को इन मेकिंग थिंग्स rather than वो टेररिस्ट बनते हैं या कुछ और बनते हैं. तो हमारा इशू भी यही है कि आज हमने इतने लोगों को कैसे एम्प्लॉय करना है. एक कुछ तो एक्सपोर्ट कर दें, ड्राइवर बना के, कुक्स बना के, प्लम्बर बना के, एक अपनी इंडस्ट्री लगा दें मीडियम लॉन्ग टर्म, आई टी पर फोकस कर सकते हैं जल्दी और बहुत सारी चीज़ें जो और कर सकते हैं. उमर फारूक साहब, कोई मैसेज हमारे व्यूअर्स के लिए? मैसेज ये है कि जी मेहनत से काम करें, ईमानदारी से काम करें आई थिंक, और इस मुल्क में बहुत अपॉर्चुनिटी है. थोड़ा सा अपने आप को डिसिप्लिन करें, जैसे जापानीज कल्चर है, कल्चरल चेंज है, कूड़ा बाहर फेंक देते हैं हम, तो कूड़े को क्यों अपने मुल्क को गंदा करते हैं? आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने मुल्क को साफ सुथरा, ये बेसिक चीज़ें हैं. आप स्कूट मोटरसाइकिल जाए, इधर से आगे आता है, इधर से आगे आता है, सो ये बेसिक चीज़ें जो कॉमों को डिफाइन करती हैं. तो आई थिंक ये अगर हम थोड़ी सी अपनी, और ये माइंडसेट की गेम है, इसमें इशू और कोई नहीं है, माइंडसेट आपका कहता है आ कूड़ा पे. सो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिससे आपको डिफरेंस नज़र आता है. आज मेरा एक ऑस्ट्रियन सप्लायर आया, वो कहता है आपकी फैक्ट्री इतनी साफ है, दिस इज़ फ्रॉम ऑस्ट्रिया. मैंने कहा मैं सुबह खुद सफाई करा रहा था. सो एंड आई वॉज एक्चुअली आई एम सो कीन के जी काम साफ, तो क्वालिटी भी आप उसी तरह प्रोड्यूस करते हैं. जब आपकी सोच साफ होगी ना तो हर चीज़ सही होगी. हमने हर चीज़ दो नंबर तरीके से सोचनी होती है, फिर वो दो नंबर ही बनती है. सो इसमें प्लीज़ मेरा मैसेज यही है कि प्लीज़ ईमानदारी से काम करें जो भी करना है, वरना मत करें, वरना फिर ड्रग्स का बिजनेस कर लें बेहतर है. सो प्लीज ईमानदारी और नेक नियति से काम, कमिटमेंट को ऑनर करें और उसको फुलफिल करें, क्वालिटी पे काम करें, इक्वल अपॉर्चुनिटी दें लोगों को, और यकीन करें कि आपको ये चीज़ें इवन कुरान में यही है कि अगर आप झूठ बोलते हैं छोटे मतलब एक टेम्प्रेरी गेन के लिए, लेकिन उसका लॉन्गर जो आपका रिजल्ट है ना वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह. सो मैं एशियन ट्रेड टीवी का भी बहुत मशहूर हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं ये इंटरव्यू दे सकूँ. आप बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करें, आई होप ये मैसेज जो कंसर्न है लोगों को चला जाए, ताकि इस मुल्क का भी भला हो जाए और सबका ग्रेट जॉब भी. थैंक यू सो मच. थैंक यू जी. बिल्कुल जी, आपका मैसेज जाएगा भी इंशाल्लाह, सुना भी जाएगा और इस पर इम्प्लीमेंट भी होगा इंशाल्लाह. जी नाज़रीन, ये थे उमर फारूक साहब, पाकिस्तान के लीडिंग जो इंटरवुड फर्नीचर कंपनी है उसके CEO. आपने उनके ख्याल जाने. अगले सेगमेंट तक मुझे इजाज़त दीजिए, मिलते हैं फिर किसी नई पर्सनैलिटी के साथ. अस्सलाम वालेकुम.